मित्रों, क्या हो कि आप अपने घर पर पूजा स्थान पर आप पूजा कर रहे हो, उस समय पर अचानक से कौवे की आवाज़ आपको सुनाई देने लगती है, काँव काँव की। तो गरुड़ पुराण के अनुसार इस तरह की घटना आपके निकट जीवन में आपको क्या संकेत देने की कोशिश करती है, उसके बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। मित्रों, गरुड़ पुराण में कौवे को एक विशेष महत्व बताया गया है कौवे का। तो इस हिसाब से यदि पूजा करते समय यदि कौवा बोलने लगता है तो यह गरुड़ पुराण के अनुसार एक अशुभ घटना बताई गई है। मित्रों, इस तरह की घटना आपको चेतावनी मात्र देने की ओर भी संकेत करता है कि पूजा करते समय यदि कौवा बोल रहा है या आपको उसकी आवाज़ सुनाई देती है तो यह एक अपशगुन होने की ओर संकेत करता है निकट जीवन में। तो मित्रों, यदि कुछ इस तरह की घटना आपके साथ घटित हुई है तो आपको निकट जीवन तक कुछ समय के लिए सावधान एवं सतर्क जरूर रहना चाहिए। एवं मित्रों, गरुड़ पुराण में यह भी बताया गया है कि यदि इस तरह की घटना आपके साथ घटित हुई है तो आपको आपके सर्व पितृ के लिए मंत्र जाप अवश्य ही करना चाहिए, ओम नमः शिवाय ओम का। वहीं मित्रों, दूसरी स्थिति में यदि आप अपने घर से कहीं जा रहे हैं, उस समय पर यदि कौवे की आवाज़ आपको सुनाई देती है तो वह एक सकारात्मक घटना मानी जाती है। तो मित्रों, उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो हमारे चैनल प्राचीन परंपरा को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।